जापान से भारत को मिलने वाला तोहफा बदल देगा ट्रैवल का मतलब। मुंबई से अहमदाबाद 500 किलोमीटर सिर्फ 2 घंटे में। यकीन नहीं हो रहा, अब होगा। 2026 तक भारत में आएंगी जापान की सुपरफास्ट E5 और E3 सीरीज ट्रेनें टेस्टिंग के लिए। E10 सीरीज भविष्य की रफ्तार, और 2030 के बाद आएंगी अगली पीढ़ी की 10 शिनकानसेन ट्रेनें, और भी तेज और भी एडवांस। तब तक मेक इन इंडिया की ट्रेनें दौड़ेंगी, जापान से प्रेरणा, भारत में निर्माण। सोचिए जरा, मुंबई से अहमदाबाद उतने वक्त में जितनी देर में आप एक फिल्म देखते हो। बुलेट ट्रेन का दौर शुरू। क्या आप तैयार हैं? क्या ये भारत की रेलवे क्रांति की शुरुआत है? नीचे कमेंट करके बताओ।